चलिए, जैसा कि आज देख रहे हैं टेस्ट का दिन है, तो सभी लोग पहले तो मेरे व्यूअर्स को हाय बोलिए जरा कैमरा में, हाय बोलिए। ठीक है, तो आर यू रेडी टू फाइट? है ना? टेस्ट देने के लिए आप लोग तैयार हैं? तो देखिए यहाँ पर जो टेस्ट का आयोजन किया जाता है वो होता है मैराथन टेस्ट। ठीक है, तो टेस्ट के दौरान आपको सभी लोगों को अपने मोबाइल को साइलेंट मोड पे रखना है। ठीक है, बंद करके रखिए, सब कोई बंद कर लिए। तो आज हम लोग यहाँ इकट्ठा हुए हैं टेस्ट देने के लिए। देखिए काफी उत्साहित है हमारे बच्चे टेस्ट देने के लिए। क्या आप लोग एक्साइटमेंट में है कि नहीं है? ओके, तो चलिए फिलहाल टेस्ट हाथ रखिए, स्टार्ट कीजिए। तो अगर आप भी चाहते हैं इस टेस्ट का हिस्सा बनने के लिए तो आप लेजर सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं। लेजर सेंटर का एड्रेस है रामकृष्ण कॉलोनी, बाजार से केला मंडी के पीछे 8 रोड। तो आप अगर आप चाहते हैं इस टेस्ट का हिस्सा बनना तो आप बेशक आके मेरे सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ आपको हर एक तरह का सुविधा मिलेगा। जैसे कि अगर आपको हाइट का इशू है, क्योंकि अगर आप सेंटर पे जाएंगे तो आपको केवल हाइट ही मिलेगा। तो यहाँ मेरे सेंटर में आपको मिलेंगे हर एक तरह के हाइट वाले केबल और हर एक तरह का कीबोर्ड। जैसे कि अगर आप चाहते हैं कि ऐसा भी आप लेना तो ऐसा का भी कीबोर्ड मेरे पास अवेलेबल है। जैसे बच्चे हमारे दे रहे हैं, इसका भी रिजल्ट थोड़ी देर बाद मैं आपको दिखाऊँगा। ठीक है, तब तक के लिए बने रहे मेरे चैनल पे।